एक छोटे से गांव में एक गरीब बंदर रहता था। उसके घर में उसकी बूढ़ी माँ और छोटी बहन थी। घर टूटा फूटा था और कई बार उन्हें भूखे ही सोना पड़ता था। एक दिन बंदर ने ठान लिया कि वह कुछ करेगा। उसने कहीं से पुरानी मशीन ली और गन्ने का रस निकालना सीख लिया। हर सुबह वह सड़क किनारे खड़ा होकर ठंडा मीठा गन्ने का रस बेचने लगा। धूप में घंटों खड़े रहने के बावजूद उसके चेहरे पर उम्मीद रहती। एक दिन उसकी माँ बीमार पड़ गई। बंदर ने अपनी सारी कमाई दवा और खाना लाने में लगा दी। रात को जब उसने माँ को अपने हाथों से रस पिलाया तो माँ की आंखों में आंसू आ गए। धीरे धीरे उसकी मेहनत रंग लाई। अब रोज घर में खाना बनता था। बंदर ने साबित कर दिया, मेहनत और प्यार से हर मुश्किल जीती जा सकती है।